वालेकुम नाजरीन है आप सब खैरियत से होंगे हम आपको आपके अपने ही चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं दोस्तों सांपों के सिलसिले की ये तीसरी वीडियो है पिछली दोनों वीडियोस सांपों से देव देवमालय कहानियों और गलत फहमियों के बारे में थी मगर आज की वीडियो में हम आपको कुछ हक़ बताएंगे। तो आइए बिना वक्त के शुरू करते हैं पहले आपको त्र्या के बारे में बताते हैं कि ये कैसे बनता है और क्या ये ख़तरनाक साबित हो सकता है दोस्तों अगर हम इसकी पूरी तफसील में जाएंगे तो वीडियो के दौरान ही में बहुत इजाफा हो जाएगा इसलिए बता रहे हैं सबसे पहले जहरीले सांपों का जहर निकाला जाता है फिर उसको एक अमल से गुजार कर टीका बना लिया जाता है जो किसी घोड़े को लगाया जाता है घोड़े के वजन और उसकी उम्र को मद्देनजर रखते हुए बहुत मामूली सी मकदार उसे दी जाती है ताकि घोड़े को नुकसान न पहुंचे जब जहर घोड़े के जिसम में जाता है तो उसकी अवत मुदाफ़ात हरकत में आती है और उस जहर के खिलाफ त्रयाक बनाती है

याद रखा जाए क्योंकि मुख्तलिफ सांपों के जहर की खसूसियात मुख्तलिफ होती हैं इसलिए हर जहर का त्रिया भी, भी मुख्तलिफ होता है अगर सांप का इल्म हो कि वो कौन सा था तो त्रयाग का इंतखाब अजहद मुश्किल हो जाता है मारगर्जीदा के खून का नमूना लेना पड़ता है जिसे लेबोरेटरी में टेस्ट किया जाता है कि उसमें शामिल खून किस हद तक जम रहा है यानी ब्लड लोडिंग को देखा जाता है इससे अंदाजा हो जाता है कि काटने वाले सांप का जहर किस कस्म का है मगर ये एक तवील अमल है क्योंकि हर छः घंटे के बाद दोबारा खून टेस्ट करना पड़ता है और इसके नतीजे में हिसाब से त्रयाग बदल बदल कर इस्तेमाल करवाते हैं इसमें वक्त लगता है और खतरा बहुत बढ़ जाता है दूसरा काम ये करना चाहिए कि जहाँ सांप ने काटा है उससे थोड़ा ऊपर कस कर कुछ बांध दिया जाए ताकि खून का दौरान रुक जाए और जहर तेजी से न फैले फिर मार्गजीदा को हर मुमकिन तेजी से अस्पताल पहुँचाना चाहिए याद रखें कि जगह को हरगिज न धोए वरना डॉक्टरों को जहर के किस्म का पता चलाने में कुछ मुश्किल हो सकती है और उस जगह तो जैसा कि मशहूर है चीरा भी नहीं लगाना चाहिए अब यहाँ ये यह एक बात समझ लें कि दुनिया में सांपों की तकरीबन तीन हजार से जायद अकसाम पाई जाती हैं। मगर उनमें से सिर्फ बीस फीसद ही जहरीली होती है यानी तकरीबन छह सौ अकसाम उनमें से भी बाज बहुत खतरनाक जहरीली होती है जबकि बाज कम जहरीली होती है अब होता ये है कि सांप के हाथ पाँव वगैरह तो होते नहीं है इसलिए अगर वो हमला करता है तो अपना मुंह इस्तेमाल करता है एक आम आदमी वैसे ही सांप को देख कर खौफ ज्यादा हो जाता है और अगर ऐसे में वो सांप उसे काट ले तो समझ लें उसका आधा दम तो वही निकल जाता है मगर जरूरी नहीं कि सांप जहरीला ही हो इसलिए मार्गजीदगी की सूरत में ये देखना चाहिए कि जहाँ सांप ने काटा है वो हिस्सा सूझ रहा है या नहीं और वहाँ शदीद तकलीफ हो रही है या नहीं अगर वो जगह नहीं सूझ रही तो समझ लें सांप जहरीला नहीं था और बेफिक्र हो जाए दूसरे जो सांप जहरीला होगा वो काटते वक्त दो बड़े दांत जिन्हें फैंक्स कहा जाता है वही जिसमें दाखिल करता है अगर सांप जहरीला नहीं होगा तो उसके सारे दांत काटने वाली जगह पर नजर आएंगे इसलिए इन चीजों को भी गौर से देख लेना चाहिए अब इस तरफ के अगर किसी को ऐसे सांप ने काटा है जो जहरीला नहीं था तो उसे त्रियाक नहीं लगाना चाहिए त्रियाक असल में खुद जहर होता है इसलिए याद रखिये कि अगर किसी को जहरीले सांप ने नहीं काटा फिर भी उसे त्रयाग का टीका लगा दिया गया तो उस शख्स को उतरिया ही मार डालेगा इसलिए इस मामले में, में पूरी एहतियात बरतनी चाहिए जहरीला था या नहीं सपेरों के बारे में एक बात मशहूर है दांत तोड़कर उसे जहर छोड़ने के नहीं रहने मगर हम आपको बताते हैं कि कि किसी सांप के दांत अगर तोड़ दिए जाए तो फौरन ही उसके दांत दोबारा निकलने लगते हैं यानी वो अपने जहर के हथियार से महरूम नहीं होता सांप सहत, की सेहत उम्र और कस्म की वजह से दांत मुकम्मल निकलने का दौरानिया मुख्तलफ हो सकता है मगर फेंक टूटते ही फौरन नीचे दूसरे फैंक्स, फैंक्स जाहिर हो जाते हैं जो जहर छोड़ने की पूरी सलाहियत रखते हैं हाँ एक सूरत, सूरत यह होती है कि बाद सपेरे के जहर के निकलवा देते हैं या उन आ, नालियों को काट कर दांतों और गुदूद का रामक़ा कर देते हैं जो जहर दांतों तक छोड़ती है मगर ये सारे अमल गैर कानूनी और सांप के लिए इंतहाई तकलीफ दे हैं इनसे सांप की जिंदगी भी मुख्तर हो जाती है और वो जल्द ही मर जाता है वैसे जहरीले जहरीला भी दोबारा बन जाते हैं मगर इसको काफी वक्त दरकार है दांतों की तरह जहर भी फौरन बन जाता है अगर सांप का जहर निकाल लिया जाए तो फौरन ही खतरनाक होता है ढस ले उसे जल्द अज्द जल इलाज मयसर आ जाए तो शायद पूरी तरह ठीक हो जाए वरना इतना हो सकता है की उसकी जान बच जाए मगर जिससे जिसम पर सांप ने काटा होगा उसे काट कर जिसम से आलहदा करना पड़ेगा वरना जान नहीं बच सकेगी क्योंकि वो हिस्सा गैंग्रीन का शिकार हो जाएगा कोबरा का जहर वाइपर का जहर ये सब खतरनाक है इनके अलावा और भी ऐसी कस्में हैं इनके अलावा बाकी सब हल्का या बहुत ही हल्का जहर रखते हैं हल्के जहर वाले शरीर तकलीफ़ में मुबतला कर सकते हैं और इलाज न होने की सूरत में जान का ख़तरा भी हो सकता है बाकियों के जहर से तकलीफ होती है मगर जान का खतरा नहीं होता बहुत सी कस्में बहुत बिल्कुल हल्के जहर वाली होती हैं जिससे कुछ एलर्जिक मसाइल होते हैं हाँ ये हो सकता है कि अगर किसी शख्स को किसी किस्म की एलर्जी पहले से हो और उसे ये हल्के जहर वाला सांप काट ले तो उसको खतरनाक एलर्जी रिएक्शन हो सकता है जो उसके लिए जान के लिए भी खतरा बन सकता है वरना इस सांप का जहर इतना खतरनाक नहीं होता इसलिए अगर सांप डस ले तो घबराने की बजाय खुद को पुरस्कून रखे घबराने की वजह से फशार खून बढ़ जाता है और अगर सांप जहरीला हो तो जहर तेजी से फैलता है कई लोग ऐसे होते हैं जो महज खौफ की वजह से मर जाते हैं हालांकि काटने वाला सांप या तो हल्का जहर ऐसी में अपने हवास को खाबू में रखना चाहिए एक दिलचस्प बात आपको बताए कि सांप का जहर पीने से नहीं मारता सिर्फ खून में शामिल होकर मारता है अगर कोई सांप का जहर पी ले तो जहर बिना नुकसान पहुंचाए यू ही खारिज हो जाएगा दूसरी अकसाम के जहर होते हैं जो खाने या पीने में से नुकसान पहुँचाते हैं हाँ एक सूरत हो सकती है कि अगर किसी के मुंह में छाले या जख्म हो या खाने की नाली में या मैदे में कोई जख्म हो तो खतरनाक हो सकता है सांप का जहर उस जख्म की वजह से खून में शामिल होकर मार सकता है वरना कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा सांप के बारे में याद रखें कि ये एक बहुत ही शर्मीला जानवर है जो झाड़ियों या बिलों में छुपकर रहना पसंद करता है और उसी वक्त हरकत करता है जब शिकार करना हो वरना वो ज्यादा वक्त छुप कर ही गुजारता है अगर किसी को आता देखता है तो रास्ता छोड़ कर हट जाता है अगर उसकी दुम पकड़ी जाए तो वो निकल भागने को ही तरजीह देता है मगर मजबूर होकर ही हमला करता है सिर्फ चंद ही कस्में ऐसी है जो बिला वजह हमला कर सकती है जैसे ब्लैक मामबा या किंग कोबरा वगैरा सांप के हमला करने की वजह खौफ होता है उसे लगता है कि मुझे इस शख्स से खतरा है तो वो हमला कर देता है मगर अब भी हमले से पहले भागने की कोशिश करता है मगर जब ज्यादा खतरा महसूस करता है तो हमला कर देता है अगर कहीं सांप से सामना हो जाए तो पहले तो पहले बेहतर है की बेहसो हरकत खड़े रहे हो जाए जब सांप कुछ पुरस्कून हो जाए तो आहिस्ता, आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ हटते हुए उससे दूर हो जाए फिर मुनासिब फासले पर जाकर चाय पाँव सर पर रख लें यानी सर पर दौड़ दौड़ पड़े ये भी एक गलत फहमी है कि पीछे जाते हैं या पीछा करते हैं तो ऐसा भी नहीं होता सांप उन जानवरों में से नहीं जो झगड़ालू होते हैं वो तो अमन पसंदी का मुजाहरा करते हुए वहीं बैठा रहेगा या किसी झाड़ी या बिल में घुस जाएगा खतरनाक जहरीले सांपों में एक किस्म मोल वाइपर कहलाती है ये सांप दूसरे सांपों से जरा मुख्तलि होता है दूसरे सांपों के दांत उनके मुंह में होते हैं मगर इस सांप के जहर के दांत इसके मुंह के दोनों अतराफ बाहर निकले हुए होते हैं इस लिहाज से ये दूसरे सांपों से मुख्तलिफ होता है इसका जहर भी अलग तरीके से निकाला जाता है इसको एक मखसूस आंकड़े से पकड़ कर उसके दोनों दांतों में नलकियाँ लगाई जाती हैं जिनके जरिए से उसका जहर निकाला जाता है दोस्तों ये थी आज, आज की वीडियो और मालूम उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो, तो ये लाइक का बटन दबा दें और एक अच्छा सा कमेंट कर दें दे। दूसरे दोस्तों तक भी ये मालूम पहुँचाएँ उसके लिए ये शेयर का बटन मौजूद है और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये सुख रंग का बटन है इसे दबा दें और साथ ही लगा ये घंटी का बटन भी दबा दें और इस बटन के साथ ये जो तख्ती खुलती है इसमें से ऑल का ऑप्शन ले लीजिए तो आईंदा आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिल सकेगी अगर कुछ और देखना चाहते हैं तो कमेंट में अपनी फरमाइश लिखवा लिख, लिख दीजिए हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी फरमाइश पूरी कर दी जाए तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफ़िज।